न्यूज एक्सप्रेस, आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से शहर की हर खबर पर नजर। देखते रहिए आपका अपना न्यूज एक्सप्रेस, आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल से जुड़े रहने के लिए सबसे पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए आपके मोबाइल पर ताजा खबरें। बढ़ते प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। अध्यापक भर्ती परीक्षा 2016 के अभ्यर्थी 19 अप्रैल से लगातार लोक सेवा आयोग के बाहर धरना देकर प्रदर्शन कर रहे हैं। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा 2016 के अभ्यर्थी 19 अप्रैल से लगातार राजस्थान लोक सेवा आयोग के बाहर धरना देकर प्रदर्शन कर रहे हैं और अभ्यर्थियों ने वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 का रिजल्ट और वेटिंग जारी करने की मांग रखी है। दौरान गुरुवार को बेरोजगार अभ्यर्थियों ने आरपीएससी के बाहर झाड़ू लगाकर अनोखा प्रदर्शन किया और आरपीएससी प्रशासन को जगाने का प्रयास किया। को लेकर के आप लोग धरने पर बैठे हैं। वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 को लेकर रिसिबल वेटिंग जारी करने को लेकर हम धरने पर बैठे हैं। 30 दिन से धरने पर बैठे हैं। मुख्यमंत्री जी ने 2 नवंबर को आदेश कर दिया, लेकिन उसका ना तो आरपीएससी मान रही है, ना ये काम कर रहे हैं और धरने से मजबूर होते हुए हमें आमरण अनशन शुरू किया है। 3 दिन हो गए आमरण अनशन शुरू किए हुए और जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी हम ये आमरण अनशन जारी रखेंगे। स्वास्थ्य संबंधी कोई अगर दिक्कत होती है, जो आमरण अनशन बैठे हैं नरेंद्र जी मीणा, उनके स्वास्थ्य संबंधी कोई समस्या होती है तो इसकी जिम्मेवार आरपीएससी और सरकार होगी। आज किस तरह से प्रदर्शन किया आप लोगों ने? आज हमने झाड़ू निकाल कर प्रदर्शन किया और कल भी हमारा अर्धनगर प्रदर्शन रहा था। आपका नाम बताइए। गोपीचंद पारिक। गर्मी का मौसम शुरू होते ही पानी का विकराल रूप धारण कर भीषण गर्मी में पानी का विकराल समस्या के चलते रावत नगर क्षेत्र वासियों ने जलदाय विभाग के खिलाफ मटका फोड़ प्रदर्शन किया। भीषण गर्मी में विकराल होती पानी की समस्या के चलते संपूर्ण अजमेर जिले में चारों ओर हाहाकार मचा हुआ है। गुरुवार को रावत नगर फायसागर रोड के क्षेत्रवासियों ने जलदाय विभाग और अजमेर प्रशासन के खिलाफ मटका फोड़ प्रदर्शन किया। टांगे और पानी की इतनी परेशानी है, हम बहुत परेशान हो गए पानी से। पानी आता बहुत कम आता है, 15 मिनट आता, पर ऐसे दूर दूर आता पानी, कोई पानी की वही नहीं है। इस समस्या बहुत परेशान हम। आज क्या किया आपने? आज हमने प्रदर्शन किया, आज धरना दिया यहाँ पे, और यहाँ नहीं सुनेंगे तो हम वहाँ पे जाएंगे कलेक्टर। आज मटके भी फोड़े हमने। क्या कारण है मटके फोड़ने का? पानी की परेशानी है, बहुत परेशान हो गए हम पानी के लिए। अभी कोई अधिकारी से मिले आप? कोई नहीं आता, हमारे कोई सुनवाई नहीं करता। कितना टाइम हो गया? ये 5-6 साल हो गए। क्या चाहते हैं आप लोग? हम तो ये चाहते हैं कि पानी हमारे प्रेशर से आवे, फुल आवे पानी, भले 1 घंटा 2 पर प्रेशर से पानी आवे। कितने लोग रहते हैं यहाँ पे? यहाँ पे बहुत पब्लिक है। बहुत बस्ती है हमारे यहाँ पे। ठीक, आपका नाम बताइए। विमला प्रजापति। पिछले दिनों राज्य सरकार द्वारा आयोजित कांस्टेबल भर्ती लिखित परीक्षा के दौरान झालावाड़ से अजमेर परीक्षा देने पहुंचे अभ्यर्थी का मोबाइल और नकदी क्लॉक टावर थाना क्षेत्र से चोरी होने का मामला सामने आया। राज्य सरकार द्वारा आयोजित कांस्टेबल भर्ती लिखित परीक्षा के दौरान झालावाड़ से अजमेर परीक्षा देने आए अभ्यर्थियों का क्लॉक टावर थाना क्षेत्र स्थित परीक्षा केंद्र से मोबाइल और 20,000 रुपए की नकदी बैंक से चोरी होने का मामला सामने आया। जानकारी देते हुए कोतवाली थाने के एएसआई मंगलाराम ने बताया कि पीड़ित गोलू मीणा ने रिपोर्ट दर्ज कराई कि परीक्षा के 5/20/22 को गोलू मीणा ने थाने पर उपस्थित रिपोर्ट दी कि पुलिस की परीक्षा देने आया था। उस दिन मेरे साथ में मेरे बैग से मोबाइल और 20,000 रुपये गायब हो गए थे, जिस पर थाना आजा पर मुकदमा दर्ज कर तफ्तीश दयानंद जी एएसआई साहब की जिम्मे की गई है। क्या नाम है? किसका? पीड़ित का नाम गोलू मीणा। ये गोलू मीणा रहने वाला है जी झालावाड़ का। गंगाराम एएसआई पुलिस थाना क्लॉक टावर अजमेर। बुधवार देर रात कोतवाली थाना पुलिस ने अवैध 22 देसी शराब के पौवों के साथ एक आरोपी को गिरफ्तार किया है, जिसके खिलाफ आबकारी अधिनियम के विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कर पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। के दौरान कोतवाली थाना पुलिस ने पृथ्वीराज मार्ग स्थित पार्किंग गेट पर अवैध 22 देसी शराब के पौवों के साथ देसी शराब तस्कर मोहम्मद शाकिर पुत्र शब्बीर नसीराबाद निवासी को गिरफ्तार किया।
जानकारी देते हुए कोतवाली थाने के एएसआई हीरा सिंह ने बताया कि रात्रि गश्त के दौरान आरोपी पार्किंग गेट के बाहर अवैध देशी शराब के साथ गिरफ्तार। मामला गश्त के अंदर कैलाशजीत ने 13/14/31 नंबर गश्त करते हुए 8:50 AM पर PR मार्ग पहुंचे, जहां पर मुखबिर द्वारा कार ने सूचना दी कि थाईलैंड मार्केट पार्किंग के गेट के पास देसी शराब के पौवे कोई व्यक्ति बेच रहा है। जो वहां पहुंचे, मौके पर देखा और पूछताछ करी तो एक शख्स मिला, जिससे 22 देसी पौवे शराब के मिले। उसका नाम पता पूछने पर बताया मोहम्मद शाकिर, पिता का नाम मोहम्मद सबीर, उम्र 27 साल और रहने वाला वो मुन्ना पहलवान के सामने चक्की का मोहल्ला नसीराबाद अजमेर का रहने वाला है, जिससे देसी पौवे 22 बरामद कर मुकदमा बनाया गया। हाँ, गिरफ्तार किया था। हीरा सिंह ASI। पोक्सो न्यायालय के विधान न्यायाधीश बनालाल जाट द्वारा 14 वर्षीय नाबालिग बालक के साथ दुराचार मामले में ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए आरोपी को अंतिम सांस तक सलाखों के पीछे की सजा सुनाई और 37,000 का जुर्माना किया। अजमेर के पोक्सो न्यायालय के विधान न्यायाधीश बनालाल जाट द्वारा 29 अप्रैल 2020 में घटित हुआ 14 वर्षीय नाबालिग बालक के साथ पड़ोसी द्वारा किए गए दुराचार मामले में ऐतिहासिक फैसला सुनाया गया। जानकारी देते हुए लोक अभियोजक रूपेंद्र परिहार ने बताया कि 20 अप्रैल 2020 को पड़ोसी द्वारा 14 वर्षीय नाबालिग को बहला फुसलाकर छत पर ले गया और बालक के साथ दुराचार किया, जिसकी पुष्टि DNA और FSL की जांच में हुई, जहां पीड़ित बालक के पिता द्वारा शिकायत पर कार्रवाई करते हुए सुनवाई के दौरान 10 गवाह और 18 दस्तावेज पेश किए, जहां पोक्सो न्यायालय से न्यायाधीश बनालाल जाट द्वारा आरोपी को आखिरी सांस तक सलाखों के पीछे जीवन। देखिए, आज पोक्सो न्यायालय के विशिष्ट न्यायाधीश माननीय श्री बन्नालाल जी जाट द्वारा बहुत ही महत्वपूर्ण प्रकरण के अंदर एक फैसला सुनाया है कि नाबालिग बालक जो 14 वर्ष की आयु का था, जो अपने घर के बाहर खेल रहा था और उस बालक को वहीं के रहने वाले पड़ोसी व्यक्ति अपने घर पर बहला फुसला कर ले गया और अपने मकान की छत पर ले जाकर उस नाबालिग बालक के साथ उसने दुराचार किया। और इसकी घटना पुलिस थाने पर 29/4/2020 को पीड़ित बालक के पिता द्वारा दर्ज कराई गई। पुलिस द्वारा उस अभियुक्त को गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय के समक्ष पेश किया गया और अभियोजन पक्ष की ओर से इस प्रकरण के अंदर 10 गवाह और 18 दस्तावेज प्रदर्शित कराए गए। उन एवं प्रकरण में महत्वपूर्ण बालक के साथ दुराचार की पुष्टि जो DNA और FSL रिपोर्ट हुई, उससे भी इस घटना की पुष्टि हुई। माननीय न्यायालय द्वारा समस्त दस्तावेज और गवाहों के बयानों को देखते हुए आज आरोपी को अंतिम सांस तक की आजीवन कारावास से दंडित किया है। टिप्पणी क्या की है इसमें? टिप्पणी बता दिया मैंने, 10 गवाह और 18 दस्तावेज। टिप्पणी क्या की है? टिप्पणी ये क्या है कि जिस प्रकार का न्यूनतम श्रेणी का घृणिततम अपराध अभियुक्त द्वारा जो किया गया है, उस पर अगर किसी प्रकार से अगर दया और नरमी का रूप अपनाया जाता है तो समाज पर इस पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा। कब का मामला है? मामला बताया 29 अप्रैल 2020 का मामला है। अर्थदंड 37,000 रुपये माननीय न्यायालय द्वारा लगाया गया। टावर थाना इलाके स्थित स्टेशन रोड पर एक शराब की दुकान के ताले तोड़कर अज्ञात चोर बीती रात गले में रखे करीब 3.25 लाख रुपए चोरी करके फरार हो गए। थाना इलाका स्थित स्टेशन रोड पर एक शराब की दुकान के ताले तोड़कर अज्ञात चोर बीती रात गले में रखे करीब 3.25 लाख रुपए चोरी करके फरार हो गए। घटना का पता सुबह जब शराब ठेके पर काम करने वाला सेल्समैन ठेके पर पहुंचा तो घटना का पता चला। उसने कलेक्टर और थाना पुलिस को शिकायत देकर अज्ञात चोरों के खिलाफ रुपये चोरी करने का मामला दर्ज करवाया। स्टेशन रोड पर अंग्रेजी वाइन शॉप पर काम करने वाला रमेश ने बताया कि ये दुकान भारतीय आसनानी के नाम से सरकारी ठेके के तहत खोली गई है। इस दुकान पर वह सेल्समैन का काम करता है। आज सुबह जब ये रेलवे स्टेशन रोड पे है और रेलवे स्टेशन रोड पे है और थाने से मात्र 150 मीटर दूर है। व्यापारिक एसोसिएशन गंज अजमेर और पूज्य सिंधी पंचायत अजमेर के तत्वाधान में देवर्षि नारद जयंती के अवसर पर प्राचीन सिंधी शिव मंदिर में पूजन आरती का आयोजन किया गया और पत्रकारों का सम्मान किया गया।
व्यापारिक एसोसिएशन गंज अजमेर और पूज्य सिंधी पंचायत अजमेर के तत्वाधान में देवर्षि नारद जयंती के अवसर पर प्राचीन सिंधी शिव मंदिर में पूजन आरती के आयोजन के अवसर पर परशुराम सेना अजमेर के जिला अध्यक्ष दामोदर दादीस ने कहा कि पत्रकार का जीवन अनेक बार जोखिम से भरा होता है। पंडित दामोदर ने देवर्षि नारद की जीवनी के संबंध में भी बताया। कार्यक्रम आयोजक श्री अजमेर व्यापारिक महासंघ के महासचिव और पूज्य सिंधी पंचायत अजमेर के महासचिव रमेश लालवानी ने इस अवसर पर बताया कि पत्रकार व फोटो जर्नलिस्ट अनेक बार जोखिम में जान डालकर भी आम जनता के सामने अपने समाचार पहुंचाने का कार्य करते हैं। पिछले साल कोरोना से संक्रमित लोगों के संबंध में संक्रमण का खतरा होने के बावजूद उनके समाचार, चिकित्सालय जाकर लड़ाई झगड़े, दुर्घटनाओं से संबंधित समाचार, अपराधियों, बलात्कारियों के चित्र, तस्करों के समाचार आदि के लिए वरिष्ठ पत्रकार महेंद्र टांक, श्रीमती मधु एवं प्रमोद शर्मा को माल्यार्पण कर राम नाम की पट्टिका पहनाकर। हिंदू धर्म में देवताओं का बड़ा रोल रहता है। उनमें देवताओं के जो सबसे संपर्क में रहने वाले हैं देवर्षि नारद मुनि जो हैं वो हर देवता के संपर्क में रहते हैं। देवलोक, मृत्युलोक, सब जगह के संदेश एक दूसरे को पहुंचाते थे। और उस समय में कोई ये संचार के माध्यम नहीं थे, आधुनिक युग नहीं था, तो महर्षि जी कोई जो नारद जी को ही पत्रकार के रूप में जाना जाता था और आज भी उनको प्रथम पत्रकार के रूप में जाना जाता है। परंतु आज जो आधुनिक पत्रकारिता भी करते हैं तो बहुत बड़ा क्षेत्र फैल गया है। एक कोने से दूसरे कोने तक करीब अजमेर जैसे शहर को भी देखो तो 13 से 15 किलोमीटर के बीच में फैला हुआ है। तो एक कोने से दूसरे कोने की जो खबरें होती है, सर्दी, गर्मी, बरसात, बहुत सारे मौसम चेंज होते हैं, उनमें भी एक से लेके खबरें, और पत्रकारों के लिए जान जोखिम में भी होती है। कोई ऐसी नेगेटिव खबर भी करते हैं तो उसमें लोग उनके दुश्मन हो जाते हैं। बहुत सारी खबरें ऐसी होती है जिसमें बिना कारण के खबर चलाने पे पत्रकार के दुश्मन हो जाते हैं। तो इनकी इतनी बड़ी रिस्क में जो काम करना, अस्पतालों में कोरोना काल में जो छूत की बीमारी थी, कोरोना काल में टच होते ही जो बीमारी लग जाती थी, उस काल में भी खबरें करना, अस्पतालों में मरीजों की कवरेज करना, बहुत सारे ऐसे फील्ड हैं अस्पतालों में जाके कवरेज करना। तो गोलीकांड जो होते हैं, बड़े बड़े हिस्ट्री शीटर होते हैं, उनकी जो कवरेज होती है, उनके ऊपर आपराधिक मुकदमे होते हैं, थानों में जाके कवरेज करना, ये बहुत ही जो है रिस्की काम होता है, जोखिम भरा काम होता है। और ये सारी दुश्मनी डायरेक्ट पत्रकार के ऊपर आती है। ऐसे जोखिम भरे काम करने के लिए हमने यह निर्णय लिया कि ऐसे लोगों को सम्मानित किया जाना चाहिए, इनकी हौसला अफजाई की जानी चाहिए। तो नारद जयंती के उपलक्ष्य में आज हमने यहाँ वरिष्ठ पत्रकार महेंद्र जी टांक साहब हैं, प्रमोद जी शर्मा हैं और मधु है जो वरिष्ठ पत्रकार हैं, इनका हमने यहाँ प्राचीन सिंधी मंदिर में माल्यार्पण कर, शाल बनाकर, साहित्य प्रदान कर, मुँह मीठा कराकर सम्मानित किया है, ताकि ये और बेहतरीन तरीके से लोगों को अपनी सेवाएं प्रदान कर सकें। रमेश लालवानी, महासचिव, पूज्य सिंधी पंचायत। नमस्कार दोस्तों, नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी YouTube न्यूज चैनल को। अभी सब्सक्राइब करें, भी शेयर करें।